काफ़ी सारे लोगों को देखने को मिलता है सुबह-सुबह जगने के बाद बहुत सारा कफ़ आता है और खाँसी होती है। तो इसका एक आसान सा उपचार है, आपको क्या करना है जगने के तुरंत बाद भून कर हल्दी टुकड़ा रख लेना है और इसको 1 घंटे के अंदर चूसना है। साथ ही साथ आपको क्या करना है, थोड़ा-सा अदरक लेना है, 1 से 2 चम्मच या सौंठ भी ले सकते हैं, इसका पाउडर जिसको हम बोलते हैं, और शहद में 2 से 3 चम्मच शहद में डालकर थोड़ा-सा गरम करके इसको चाट लेना है। जी हाँ दोस्तों, चाटने का मतलब थोड़ा-थोड़ा चाट-चाट के इसको खाना है, ऐसे ही नहीं चम्मच डाल के खा लिया, ऐसे नहीं करना है। तो इस तरीके से अगर आप 10 से 15 दिन तक अगर करते हैं, तो आपको देखने को मिलेगा इम्यूनिटी आपकी बढ़ जाएगी और 3 से 4 दिन के अंदर ही जो आपका जुकाम और खाँसी है, वो सही हो जाएगा, कफ़ कम आने लगेगा और एक टाइम पर आकर कफ़ बिल्कुल बंद सा हो जाएगा, आपको कफ़ नहीं आएगा और आप हेल्दी रहने लगेंगे। सुबह-सुबह कफ़ का ये आने जिन लोगों को आता है उसके लिए बहुत अच्छा नुस्खा है, आयुर्वेदिक है, ज़रूर यूज़ करें। हेल्थ और आयुर्वेद से रिलेटेड ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।